क्या इशू है, पता नहीं क्या सीन चल रहा है। 15 मिनट से साइड लेने की कोशिश कर रहा है फिलहाल के लिए, ऑरेंज सिर्फ एक टांग पे। जो पेशेंट था वो बेचारा मर भी गया होगा। जब खुद पे बीतती है ना तब इंसान को एहसास होता है। We received a call from KTM. Orange was ready. They had fixed the leakage and serviced the bike. Due to heavy rain and bad weather conditions, we had to halt for a day or two. Finally, a ray of sunlight. Weather was improving, so we took the chance and went to get Orange back home. वो पसंद है। अच्छा वो वाली पसंद है आपको, मतलब निंजा पसंद है आपको? हैं? आपको निंजा पसंद है? हाँ। KTM नहीं पसंद है? आप क्या बोलते हो उसके बारे में? हम बोलते हैं कि इसकी स्पीड भी ज्यादा है। हाँ? और KTM से भी तेज चल सकती है। Hey, what's up? How you doing, man? Good. How are you? अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू ए न्यू वीडियो। आई होप आप सब ठीक होंगे, हम भी ठीक ही हैं। सो आज का वीडियो इज़ अबाउट, हम जा रहे हैं KTM संग्रामा। हमारी बाइक ऑरेंज हो चुकी है ठीक, और वी कैन टेक द डिलीवरी टुडे। बट एक इशू आ रहा है कि उसके टायर, उसका जो रेयर टायर हमें चेंज करना था, उसमें उनकी मशीन कुछ ख़राब हो गई है, तो उस वजह से वो कह रहे हैं कि हम फिक्स नहीं कर पाए उस टायर को। तो हमें जाके देखना पड़ेगा, या तो कहीं और से वो रिम पे चढ़ाना पड़ेगा टायर। पता नहीं कोई एक्सप्लोरर चल रहे हैं हमारे साथ आगे आगे। ये सिलेरियो वाला 15 मिनट से साइड लेने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इससे हो नहीं पा रहा। 15 मिनट हो गए इसको अपनी गाड़ी पे और ड्राइविंग पे इतना डाउट है कि ओवरटेक नहीं कर पा रहा है। अभी भी डर जाएगा। चलो शुक्र है ले लिया है। ये यहाँ बाईपास की कंस्ट्रक्शन हो रही है 4 लेन की संग्रामा में। अच्छा हमारा 4 लेन बनने वाला है, और वहाँ संग्रामा जो मेन है जहाँ से सोपोर की तरफ मुड़ते हैं जो चौक है, वहाँ से इट्स गोना बी बाईपास देयर। अभी पता नहीं कितने हमारे बच्चे भी बड़े होंगे तब तक यार, पे ट्रीज होते थे ना, ये पता नहीं हम जिंदा भी होंगे तब तक। इसको क्या हो गया अचानक, खुला हो गया। ये कर रहे थे जब चश्मिश, ये गाड़ी चलाने का लाइसेंस कहाँ से मिला? काम चल रहा था थोड़ा, इन्होंने इसको एक्सपैंड कर दिया था ना रोड को। रोड पे रुका देते हैं ना लोग। इन लोगों को पता ही नहीं है ट्रैफिक रूल्स के बारे में। मोस्ट कश्मीर में जितने ऐसे ड्राइवर्स हैं जिनको पता ही नहीं है ट्रैफिक रूल्स के बारे में, ना इनको बिल्कुल कोई अंदाज़ा नहीं है इनको। फाइनली इधर पे नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब तो मसला ये है कि टायर हमें लेना है, हमें कोई शॉप ढूंढनी पड़ेगी जो फिक्स करेगा टायर। इसको क्या मसला हो गया मशीन को? अच्छा हमें रिम पे लगा के लाना है ना, तो हमें रिम पे लगा के लाना है, उसके बाद ही हमें टायर फिक्स करके दे दी, उसके बाद हम ऑरेंज को ले सकते हैं घर। फिलहाल के लिए ऑरेंज सिर्फ एक टांग पे है। साइड से लग गया, दूसरी साइड से रह गया है, मतलब अंदर फंसा है। तो ये दस्ती लगित प्रेस इसको फिट करके लाना पड़ेगा। तो अब हमें जाना पड़ रहा है करालहर इसको फिट करने के लिए। सोपोर में भी एक जगह थी जहाँ पे वो फिट करते थे, बट वो थोड़ा दूर हो रहा था, तो हमने सोचा करालहर में ही चलते। एम्बुलेंस आ रही है वहाँ से, आप देख सकते हैं। मोस्ट टाइम्स एम्बुलेंस तक को साइड नहीं मिलता। ये देखो पीछे एम्बुलेंस, मतलब एम्बुलेंस तक को नहीं ये साइड छोड़ते। कुड़ी की फर्स्ट राइड आया थे, क्या उसमें क्या हुआ था? जब एम्बुलेंस फंस गई थी पानी टाइम चौक में। हाँ फिर हमने हेल्प की थी उस एम्बुलेंस की। हाँ हमने निकालने में हेल्प की थी, लाइक लिटरली वो एम्बुलेंस रुक गई थी चौक के बीच में, फिर हमने साइड दिखाया उसको, गाड़ियों को हटाया। इट्स लाइक 10 मिनट्स में ऐसे ही थी। लास्ट टाइम वो वीडियो भी देखोगे एम्बुलेंस का, कि लिटरली एम्बुलेंस को रोक के रखा और आर्मी पर्सनल गाड़ियाँ, उनकी पुलिस की गाड़ियाँ, वो सब निकल रही हैं। वो एम्बुलेंस में जो पेशेंट था वो बेचारा मर भी गया होगा, आई डोंट नो उसके बारे में क्या हुआ था, बट वो एम्बुलेंस वहीं की वहीं रोक दी गई थी। सिक्योरिटी पर्सनल, हाँ सिक्योरिटी पर्सनल की, आर्मी की गाड़ियाँ चल रही थी और उनको रोका गया था। एक एम्बुलेंस लिटरली क्या थ्रेट हो सकता है किसी को? जान की वैल्यू नहीं है। कश्मीर के ड्राइवर्स की सबसे बड़ी परेशानी क्या प्रॉब्लम मेरे हिसाब से, रूल्स का इनको बिल्कुल नहीं पता। रूल्स एंड रेगुलेशन के लिए कुछ नहीं है। अचानक रुक जाते हैं विदाउट इंडिकेटर, अचानक।
they really need to get them, you know, checked. गाड़ी में चलाना आता है लेकिन रूल्स नहीं पता है। Rules are the must thing यार, रोड पे चल रहे हो रूल्स के हिसाब से चलना पड़ता है। लेकिन बाकियों का तो ख्याल होना चाहिए। ऑब्वियसली यार, ऑब्वियसली अगर ये आगे ब्रेक इस टाइम देते ना, हम चल रहे हैं ना, हमें नहीं पता ना ब्रेक देगा, तो हमारे पीछे वाले को भी नहीं पता, हम सडनली ब्रेक देंगे। और इनका ये तो है ना, हो गए तीन ज़्यादा accidents एक साथ। क्लोजली भी चलते हैं ना ज़्यादा। हाँ बहुत ज़्यादा, मतलब कोई फर्क ही नहीं होता, इतना डिस्टेंस भी नहीं रखते, ऐसे ड्राइव कर रहे होते हैं। कोई ऑब्जर्वेशन अगर मिल गई तो हम पोस्ट करेंगे। लोगों का डर जो है ना वो किसी को फील नहीं होता। जब अपने को वैसी कैलेमिटी आती है ना तभी लोग एक्शन लेते हैं उससे। That's right, that's right. जब खुद पे बीतती है ना तब इंसान को एहसास होता है, वरना तो कुछ नहीं, डीटी बने रहोगे जिंदगी भर। और मैं एवं नहीं ये बातें कर रहा, हर एक इंसान ने ये चीज़ फील की होगी कश्मीर में, हर एक इंसान को ये चीज़ के बारे में पता होगा। पहुंच गए। तो यहाँ पे मैं टायर फिक्स करना पड़ेगा अपना। चलिए तो टायर हमने कर लिया है फिक्स। अब हमारे पास बचे हैं 5 मिनट KTM संग्रामा तक पहुँचने। वी हैव टू गेट फास्ट। हमें डॉम बनना पड़ेगा और ब्रायन। I can do this। वी कैन डू दिस। ख्याल आ रहा है। ये दिलना है। दिलना। फ्यूल क्वालिटी का फर्क है, टाटा वाले से कभी रेस नहीं करो। इंजन इतनी पावर नहीं प्रोड्यूस करता। नहीं, टाटा के इंजन में इतनी पावर नहीं होती क्योंकि 3 सिलेंडर इंजन होते हैं ना, और डिफाइंड भी नहीं होती गाड़ी इतनी। हमारी YouTube चैनल सब्सक्राइब कर ली, बेल आइकन भी दबा दिया, लाइक भी कर दिया। अगर बोलेंगे कि ये था मगर था कौन, वो मत बताए कौन था। मैं सोच रहा हूँ कि 125 ले लूँ ड्यूक 250 के बंदे। क्या लगता है भाई देखो देखो मैं कैसा लगता हूँ बाइक पे। गाइस 125 में कैसा लगता हूँ? Should we just exchange it with 250? यहाँ पे चोरी पकड़ी जाएगी। हाँ यहीं पे पकड़ी जाएगी। चोरी यहीं पकड़ी जाएगी भाई। चल चल खोल खोल। देख सर्च में भी नहीं आ रहा है भाई, इसको सजेशन आता ना। ओह सब्सक्राइब कैमरा तेरा लाइक किया है कि नहीं वीडियोस में? देख लाइक किया है कि नहीं। हाँ लाइक ही किया मैंने। हाँ पकड़ा गया। कमेंट किया नहीं किया भाई। ये नया वाला है। नया वाला है। इनाम के साथ हम कॉलेज में बनाया करेंगे लाइफस्टाइल व्लॉग। सोच रहा हूँ मैं, इनाम मेरी मदद करेगा क्योंकि कुपवारा से आप यहाँ आए। उधर नहीं है क्या अप्रैलिया का? वो नहीं अकेले आए हो कि कोई साथ है? नहीं, पापा साथ है। पापा। ये देखो ये चैनल है। सब्सक्राइब हो गया। बेल आइकन भी मैं दबा देता हूँ, हाँ बिल्कुल। आपको आ जाएंगी सारी नोटिफिकेशन। चेक करना, आप देखना। ऐसे नहीं हम बोलेंगे, आप कमेंट ये वगैरह भाई हमारे करना, कुपवारा से आए हैं। कैसा लगेगा। अप्रैलिया यहाँ बारामूला, इनको शायद वहाँ नहीं है आपका अप्रैलिया का। भाई इधर पे बारामूला में सिर्फ एक KTM का है, अप्रैलिया भी इधर ही होती है संग्राम। ठीक है, थैंक यू भाई। अब देखा करना रेगुलरली ब्लॉग। बिल्कुल अभी हमने हो गया। हाँ आज से ही हो जाएगा। थैंक यू सर। देखूंगा मैं सारे। हाँ जब आपको ठीक लगे, आपको वैसे भी कंटेंट बहुत अच्छा है, ग्रुप को भी अगर ले आओगे साथ, हाँ फिर हम चला करेंगे राइड्स पे, प्लान करेंगे फिर चला करेंगे इंशाल्लाह। फाइनली अब हम बाइक ले रहे हैं घर, लेकिन इसमें थोड़ा कुछ बचा उचा काम है, वो हम करेंगे मंडे को कंप्लीट इंशाल्लाह। तो फाइनली चलते हैं अब घर। वहाँ से विंड्स आ रही है, क्लाउड्स आ रहे हैं बहुत खतरनाक वाले। हो सकता है बारिश हो, या कश्मीर में मौसम का कोई भरोसा नहीं है, कभी भी चेंज हो रहा है, कभी धूप कभी बारिश। कल 6 बजे ज़्यादा ही मौसम बिगड़ेगा जब थैंक यू आधा काम वैसे ही है, मगर थैंक यू। तो चलिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, मिलते एक नए व्लॉग में। हाँ
चलने में। मैंने टेस्ट कर दिया इसका 3rd गियर तक। नहीं अब नहीं कर रहा था।